कल तक अपना दस पौड़ियों का पाठ वडहंस की वार का किया जी, और अज असी अगली वार अगली पौड़ी ग्यारहवीं पौड़ी का पहला श्लोक आरंभ करांगे। हाँ जी, श्लोक मुल्ला तीजा, भगत जना को पाप दुखा, मेरा प्यारा भगत जना को आप दुखा, मेरा प्यारा आपे लयन जन लाए, पातशाही भगत जना को दितिया ना बिंदी ना लो, पातशाही बिंदी ना लो, पातशाही भगत जना को दितिया ना सिर सत सच्चा हर बनाए, सदा सुखिए निर्मले सतगुर की कार कमाए, राजे हुए न आखिए पेड़ मरे फिर जूनी बाहे, नानक गिण नावे नक्की बड़ी फिरे मूल ना पाहे। महला तीजा, सोना सिखे साधना आयो, जिचर गुरमुख शब्द न लागे, सतगुर सेवे नाम मन वसे, विचों भ्रम पौ भागे, जेहा सतगुर नूं जाने ते हो होवे तां सच नाम लिव लागे, नानक नाम मिले वडियाई हार दर सोहन आगे। पौड़ी गुर सिखा मन हर प्रीत है, गुर पूजण आवे हर नाम वणंजै रंग स्यों, लाहा हर नाम ले जावै, गुर सिखां के मुख उजले हर दरगह पावै, गुर सतगुर बोल हर नाम का वड भागी सिख गुण सांझ करावै, वड भागी सिख कठर गुर सतगुर बोल हर नाम का वड भागी सिख गुण सांझ करावै, तिन्ना गुर सिखां कौ हौ वारिया, जो बहिंदियां उठदियां हर नाम ते आवै। ਸਲੋਕ ਮਹਲਾ ਤੀਜਾ, ਨਾਨਕ ਨਾਮ ਨਿਧਾਨ ਹੈ ਗੁਰਮੁਖ ਪਾਇਆ ਜਾਏ, ਮਨਮੁਖ ਘਰ ਹੁੰਦੀ ਵਤ ਨ ਜਾਣਨੀ, ਅੰਧੇ ਭੌਂਕ ਮੋਏ ਫਿਰਦਾਏ। ਮਹਲਾ ਤੀਜਾ, ਕੰਚਨ ਕਾਇਆ ਨਿਰਮਲੀ जो सच नाम सच लागी, निर्मल ज्योत निरंजन पाया, गुरमुख धाम पौ भागी, नानक गुरमुख सदा सुख पावे, अन दिन हर बैरागी। पौड़ी से गुर सिख धन धन है, जिनी गुर उपदेश सुनिया हर कन्नी, गुर सतगुर नाम निरडाया तिन होमै दुविधा बनी, बिन हर नाम को मित्र नाही, विचार मिठा हर जनी, जिन्ना गुर सिखां को हर संतुष्ट है
ਇੰਨੀ ਸਤਿਗੁਰ ਕੀ ਗੱਲ ਮੰਨੀ ਜੋ ਗੁਰਮੁਖ ਨਾਮ ਧਿਆਏਂਦੇ ਇੰਨੀ ਚੜੀ ਚਵਗਣ ਮੰਨੀ ਸਲੋਕ ਮਹਲਾ ਤੀਜਾ ਮਨਮੁਖ ਕਾਇਰ ਕਰੂਪ ਹੈ ਬਿਨ ਨਾਮੈ ਨਕ ਨਾਹੇ ਅੰਜਨ ਧੰਦ ਵਿਆਪਿਆ ਸੁਪਨੈ ਵੀ ਸੁਪਨਾਹੇ ਨਾਨਕ ਗੁਰਮੁਖ ਹੋਵੈ ਤਾਂ ਉਭਰੈ ਨਾਨਕ ਤਾਂ ਬਦੇ ਦੁੱਖ ਸਹਾਹੇ ਮਹਲਾ ਤੀਜਾ ਗੁਰਮੁਖ ਸਦਾ ਦਰ ਸੋਹਣੇ ਗੁਰ ਕਾ ਸ਼ਬਦ ਕਮਾਹੇ ਅੰਤਰ ਸ਼ਾਂਤ ਸਦਾ ਸੁਖ ਦਰ ਸੱਚੇ ਸੁਭਾ ਪਾਹੇ ਨਾਨਕ ਗੁਰਮੁਖ ਹਰ ਨਾਮ ਪਾਇਆ ਸਹਿਜੇ ਸੱਚ ਸਮਾਹੇ ਪੌੜੀ। ਹਾਂਜੀ, ਦੋਵੇਂ ਸਲੋਕ ਜਿਹੜਾ ਅਸੀਂ ਪਾਠ ਕੀਤਾ ਇਸ ਪੌੜੀ ਦੇ ਨਾਲ, ਦੋਵਾਂ ਸਲੋਕਾਂ ਦੇ ਵਿੱਚ ਦੋ ਪੱਖ, ਇੱਕ ਗੁਰਮੁਖ ਦਾ ਇੱਕ ਮਨਮੁਖ ਦਾ, ਦੋਵੇਂ ਸਤਿਗੁਰੂ ਜੀ ਨੇ ਬਾਖੂਬੀ ਸਾਡੇ ਸਾਹਮਣੇ ਬਖਸ਼ਿਸ਼ ਕੀਤੀ ਹੈ। ਪਹਿਲੇ ਵਿੱਚ ਕਹਿੰਦੇ ਨੇ ਮਨਮੁਖ ਕਾਇਰ ਕਰੂਪ ਹੈ, ਕਰੂਪ ਭੈੜੇ ਰੂਪ ਵਾਲਾ, ਬਿਨ ਨਾਵੈ ਨੱਕ ਨਾਹੇ, ਨਾਮ ਨਹੀਂ ਆ ਇਸ ਕਰਕੇ ਬੇਸ਼ਕਲਾ ਵੀ ਆ, ਨੱਕ ਤੋਂ ਬਿਨਾਂ ਮਨੁੱਖ ਕਿੱਦਾਂ ਦਾ ਲੱਗੇਗਾ। ਸਾਡੇ ਇਸ ਵਾਤਾਵਰਨ ਦੇ ਅੰਦਰ ਉੱਚੇ ਸੋਹਣੇ ਨੱਕ ਨੂੰ ਸਾਡੀ ਸ਼ੋਭਾ, ਸਾਡੀ ਸ਼ਕਲੋ ਸੂਰਤ ਨੂੰ ਚਾਰ ਚੰਨ ਲਾਉਣ ਵਾਲਾ ਮੰਨਿਆ ਜਾਂਦਾ। ਸਤਿਗੁਰੂ ਕਹਿੰਦੇ ਨਾਮ ਨਹੀਂ ਤੇ ਬਿਨਾਂ ਨੱਕ ਤੋਂ ਹੈ, ਬਿਨਾਂ ਨੱਕ ਤੋਂ ਜਾਨੀ ਬੇਸ਼ਕਲ ਆਇਆ। ਕਾਇਰ ਤੇ ਕਰੂਪ ਵੀ ਆ, ਮਨ ਦੇ ਪਿੱਛੇ ਚੱਲਦਾ ਆ। ਤੇ ਅਗਲੇ ਸਲੋਕ ਦੇ ਦਰਸ਼ਨ ਕਰੋਗੇ ਤੇ ਮਹਾਰਾਜ ਕਹਿੰਦੇ ਗੁਰਮੁਖ ਖੱਖੇ ਨੂੰ ਸਿਹਾਰੀ ਆ, ਔਰ ਜਦੋਂ ਖੱਖੇ ਨੂੰ ਸਿਹਾਰੀ ਲੱਗ ਕੇ ਪਾਠ ਆਏਗਾ ਇਹਦਾ ਅਰਥ ਹੋਏਗਾ ਗੁਰੂ ਦੇ ਰਾਹੀਂ ਗੁਰੂ ਅਨੁਸਾਰ ਹੋ ਕੇ ਜੀਣ ਵਾਲੇ। ਗੁਰਮੁਖ ਸਦਾ ਦਰ ਸੋਹਣੇ ਗੁਰ ਕਾ ਸ਼ਬਦ ਕਮਾਹੇ, ਗੁਰੂ ਦੇ ਰਾਹੀਂ ਗੁਰੂ ਅਨੁਸਾਰ ਹੋ ਕੇ ਜਿਉਣ ਵਾਲੇ ਰੱਬੀ ਦਰ ਤੇ ਸਦਾ ਸੋਹਣੇ ਆ, ਸੋਹਣੇ ਆ। ਗੁਰ ਕਾ ਸ਼ਬਦ ਕਮਾਹੇ ਅੰਤਰ ਸ਼ਾਂਤ ਸਦਾ ਸੁਖ ਦਰ ਸੱਚੇ ਸੋਭਾ ਪਾਹੇ, ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਅੰਦਰ ਸ਼ਾਂਤੀ ਹੈ, ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਅੰਦਰ ਸਦਾ ਸੁਖ ਹੈ। ਔਰ ਗੁਰੂ ਪਿਆਰਿਓ, ਜਦੋਂ ਅਸੀਂ ਸੁਹੱਪਣ ਦੀ ਗੱਲ ਸਤਿਗੁਰੂ ਜੀ ਤੋਂ ਜਾਣਦੇ ਹਾਂ ਤਾਂ ਮਹਾਰਾਜ ਸੱਚੇ ਪਾਤਸ਼ਾਹ ਜੀ ਨੇ ਕਿਸੇ ਚੰਮ ਨੂੰ ਕਿਸੇ ਬਾਹਰੀ ਸਾਡੇ ਸਰੂਪ ਨੂੰ ਨਾ ਸਲਾਹਿਆ ਤੇ ਨਾ ਨਿੰਦਿਆ, ਕਿਉਂਕਿ ਹਰੇਕ ਥਾਂ ਤੇ ਆਪੋ ਆਪਣੇ ਸਾਡੇ ਧਰਤੀ ਦੇ ਵਾਤਾਵਰਨ ਦੇ ਮੁਤਾਬਕ ਜਿੱਦਾਂ ਦੇ ਮਨੁੱਖ ਰਹਿ ਰਹੇ ਨੇ ਉਹ ਆਪਣੇ ਆਪਣੇ ਸੱਭਿਆਚਾਰ 'ਚ ਆਪਣੇ ਆਪਣੇ ਵਾਤਾਵਰਨ 'ਚ ਸੋਹਣੇ ਨੇ। ਜਿਵੇਂ ਦਾ ਇੱਥੇ ਸਾਡਾ ਵਾਤਾਵਰਨ ਹੈ, ਅਸੀਂ ਆਪਣੇ ਇਸ ਵਾਤਾਵਰਨ ਦੇ ਅੰਦਰ ਜਿੱਦਾਂ ਦੇ ਅਸੀਂ ਪਲੇ ਵਧੇ ਫੁੱਲੇ ਜੋ ਸਾਨੂੰ ਇਸ ਵਾਤਾਵਰਨ 'ਚੋਂ ਮਿਲਿਆ ਅਸੀਂ ਇਹਨੂੰ ਹੰਢਾ ਰਹੇ ਹਾਂ। ਪੱਛਮੀ ਮੁਲਕਾਂ ਦੇ ਵਿੱਚ ਜਾਂਦੇ ਹਾਂ ਉੱਥੇ ਲੋਕ ਉਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਦੀ ਚਮੜੀ ਦੇ ਨੇ, ਕਿਉਂਕਿ ਉੱਥੇ ਦਾ ਵਾਤਾਵਰਨ ਸਾਡੇ ਨਾਲੋਂ ਭਿੰਨ ਹੈ। ਅਫਰੀਕਾ ਦੇ ਵਿੱਚ ਦੇਖਦੇ ਹਾਂ ਤਾਂ ਉੱਥੇ ਲੋਕ ਪੱਛਮ ਔਰ ਸਾਡੇ ਇਸ ਇਲਾਕੇ ਨਾਲੋਂ ਹੋਰ ਭਿੰਨ ਨੇ, ਕਿਉਂਕਿ ਉੱਥੇ ਦਾ ਵਾਤਾਵਰਨ ਕੁਛ ਹੋਰ ਤਰ੍ਹਾਂ ਦਾ ਹੈ। ਜਪਾਨ ਤੇ ਚੀਨ ਦੇਖਦੇ ਹਾਂ ਤਾਂ ਉੱਥੇ ਲੋਕਾਂ ਦਾ ਜਿਹੜਾ ਕੱਦ ਕਾਠ ਜਾਂ ਸ਼ਕਲੋ ਸੂਰਤ ਹੈ ਉਹ ਸਾਡੇ ਸਾਰਿਆਂ ਨਾਲੋਂ ਹੀ ਭਿੰਨ ਹੈ।
तो हरेक थां जिदा का वातावरण है जिदा के उत्थे दे पौन हवा पानी है उहदे मुताबक लोगों का अपना रहन सहन ते लोगों की देख है। जदों असीं इत्थे हुण सतगुरु जी दे हजूर बैठ के बाणी की विचार कर रहे हैं ना तो साढ़े सामने दो पक्ष ने, एक करूप भैड़ा रूप ते दूजा है सोहना रूप सुहापण। जरा एक नज़र मार के देखो सुहापण लई कौन नहीं तांग रहा, किहदा जोर नहीं लगता, हरेक ही इच्छा करता है कि मैं सज सवर के रवां सोहना बन के रवां। ईवन तुसी मनुखां नूं छड के पशुआं पंछियां वल ध्यान दिओगे तो पशु पंछी भी अपने खंभां नूं अपने शरीर नूं साफ सुथरा रखण लई कुदरत ने उहनां नूं भी सोझी दित्ती आ, पाणी च नहा लैंदे ने। जे उहनां दे शरीर उत्ते कोई छोटे छोटे जीव पैदा हो जाते हैं तो उन्होंने जीवों नूं मारन लई ओ कंधां नाल रुखां नाल अपने शरीर नूं कसर लैंदे आ, कसा लैंदे आ। चिड़िया नूं देखोगे चिड़िया कट्टे विच मिट्टी विच बैठ के एक पानी दा इशनान है एक मिट्टी दा इशनान है। चिड़िया नूं देखोगे मिट्टी विच बैठियां वह मिट्टी अपने खम्मां विच लगातार पाउंदियां ने और खम्मां नूं लगातार वह रगड़दियां ने तां कि खम्मां दे विच पैदा होए छोटे छोटे जिहड़े जीव किरम आ वह मर जाण। यह हर एक नूं दित्ता होया। साढ़े आले दुआले हमेशा तुसी देखो मिठा आ जां कोई इदां दी गलबात तां मक्खी हमेशा साढ़े आले दुआले घूमदी है। कदी मक्खी नूं वेली बैठी नूं देखोगे अपने पैरां दे नाल खंभ साफ करदी अपना मूँह अपना शरीर साफ करदी मक्खी भी तुहानूं नज़र आएगी, यानी गंदा रहना उहनूं भी पसंद नहीं। हुण जदों असीं इह देख रहे हां कि कोई भी सुहापण तो इनकारी नहीं, सगों सुहापण सुंदरता बनाउण लई अड्डी चोटी का जोर लगता है। और कई बार इदां भी अहसास हुंदा है जिवें सतगुरु ने कहा ना कटंत रूपं, रूप घट रहा है। तां कई बार सानू अहसास हुंदा है भावें जिदां दा भी जिन्ना भी बंदा सोहणा आ अपनी संतुष्टि चाहीदी आ, पर कई बार बंदे नूं संतुष्टि नहीं हुंदी फिर वह बाजार नूं तुरदा है। आज इन्ना दुकाना ब्यूटी पार्लर दियां खुलियां ने कि कादे लई ने, सुहापण लई ने ना, सुंदरता लई ने। और बाजार दे विच अरबां दा कारोबार जिहड़ा ओह सुहापण दे समान नाल ही पिया होया, अरबां दा कारोबार। जिन्ना समान बाजार विच पिया आखिर उहदे कोई गाहक है खरीदे आ ना। और जरा कि गौर नाल देखोगे बाजार विचों महंगे भा खरीदया होया सुहापण खरीदया तो जा रहा, लोग वरतते रहे ने, सोहने तो लगते ने, पर इन्ना खतरनाक है, इन्ना खतरनाक है। एक तो अंदर डर पैदा हो गया जे कित थोड़ा जहा धुप्पे निकले तो पसीने नाल चो जाएगा, रुमाल नाल पूंझ लिया तो लत जाएगा, डब खराब हो जाएगा। और होर देखना जिहड़ा बाजार विचों खरीदिया सुहापण है ना, बाजार चों खरीदिया सुहापण है, बाजार वाले सुहापण ने बाजारी सुहापण ने समाज विच कोई चंगा पहलू नहीं लियांदा, समाज विच डाकू चोर कातल ते लुटेरे बेईमान पैदा कीते आ। नकली सुहापण बनिया, नकली सुहापण ने रूप नूं चराउण वाले बेईमान चोर ठग कातल तक पैदा कीते। जो कुछ इत्थे समाज विच साडे धीआं नाल वापरदा तुसीं देखदे हो, कातल तक पैदा कीते। और एक सुहापण की गल होर सतगुरु नाल साडे जिहड़े कर रहे ने उह सुहापण गुरमत समझा रही है कि जे सोहणे बनना तां शकलो सूरत दा रौला नहीं, जे थोड़ा जिहा ध्यान लैके जाओ तां महाराजा रणजीत सिंह याद करियो एक बारी।
एक आख्या और चेहरे दे उत्ते चेचक दे माता दे दाग ने पर जदों महाराजा रणजीत सिंह मैं कल वेख रहा सा एक पत्थर दा बुत है डाढ़ियां दा जोर चढ़िया एक ने उहदी बांह खिची बांह तोड़ी दूजे ने धक्का मारिया थले सुट दिता ठीक है बोते आ पत्थर दा सुट दिता तोड़ दिता पर कदी ओ दिन सी जदों निकलदा सी ते कंधार तक चीकां वजदियां सी आ गया जे बचो जिन्ने बचना थर थर कंबदे सीगे अंग्रेजां दी जुरत नहीं सी पई कि सतलुज टप जाना मजबूरी बस इन्हां नूं इह डर पै गया सी कि जे सतलुज टप्पिया महाराजा रणजीत सिंह तां साडे लई औखा हो जाएगा इन्हां ने मजबूरी बस महाराजा रणजीत सिंह नाल संधि कीती सी कि सतलुज तो पार तुसीं नहीं आओगे और महाराजा रणजीत सिंह लई इह बड़ा एक फायदा सी कि जे अंग्रेज संधि करदे आ तां इधरों सतलुज वाला इलाका सेफ हो जाएगा ते मैं अफगानिस्तान वाले पासे नूं निकलांगा महाराजा रणजीत सिंह की अपनी राजनीति सी और मैं बेनती कर रहा जिन्ना सोहना जिन्ना सुहापण जिन्ना माण महाराजा रणजीत सिंह दा आ शकल नहीं आ पर बहादरी उहदे गुण उहदी राजनीति उहदी प्रजा दे प्रति जिम्मेवारी पढ़ के देखो कमाल है और गुरु प्यारियो जिहड़ा सुहापण गुरु ने दिता है ना गुरु दे सुहापण चों बहादुर योधे ईमानदार सूरमे पैदा होए आ और गुरु दा दिता सुहापण बाजारी सुहापण धुप्प च चौंदा नजर आउंदा है बाजारी सुहापण बाजार दे अंदर फिक्का पैंदा नजर आउंदा है और गुरु दा दिता सुहापण देग दे सेक दे विच वी चमका मारदा है महाराज ने कहा ना सेई सुंदर सोहणे साध संग जिन बहने आ सुहापण चाहिए और यह सुहापण हो सुहापण सानू बाणी बख्शदी आ यह सुहापण साढ़े कोल चाहिए यह सुहापण साढ़े धियां पुत्रां सारियां साड़ियां कोल चाहिए असी इन्ने सोहणे जदों गुरु वेखे तो गुरु आखे आ सोहणा आ लोक आखण तां की फायदा लोक आखण तां की फायदा लोकां कोलों अखवा के वाह वाह करवा के की लैणा गुरु आखे सोहणा आ गुरु आखे सोहणा आ गल फबदी आ गुरु आखे सोहणा आ बल्ले बल्ले हो जांदी आ तां असीं गुरु नूं सोहणा किवें लग सकदे आ इहदे लई सानूं यतन करना पएगा और दोवें श्लोक आप जी ने ध्यान च रखना दुबारा भी पढ़ लेना एक विच करूप की गल की आ दूजे विच सोहणे बनन की गल की आ दोवां नूं ध्यान नाल एक बारी फिर पढ़ लेना जी हाँ जी पौड़ी पौड़ी गुरमुख प्रहलाद जप हर गुरमुख प्रहलाद जप हर कत पाई गुरमुख जनक हर नाम ने लाई गुरमुख वशिष्ठ हर उपदेश सुनाई बिन गोर हर नाम किनै बिन गोर हर नाम ना किनै पाया मेरे भाई गुरमुख हर भगत हर आप लहाई श्लोक महला तीजा सतगुर की प्रतीत ना लाईया शब्द ना लागो पाओ ओ सुनो सुख नाम बजै पावै सौ गेड़ा आओ जाओ ठीक है जी सौखा ही है समझ लग जाएगा पहला भी आपां इह श्लोक पढ़ चुके हैं थोड़े जे फर्क नाल मन प्रतीत ना सतगुर की प्रतीत ना आई आ उत्थे आपां पढ़िया सी मन प्रतीत ना आई आ
सतगुर की प्रतीत ना आईया, शब्द ना लागो पाओ। जिन्हां नूं सतगुरु की प्रतीत नहीं आई, विश्वास भरोसा यकीन नहीं आया, शब्द ना लागो पाओ। पाओ दा अर्थ है प्यार, शब्द राही जिन्हां नूं प्यार नहीं लगा उस नूं सुख ना उपजे, उस मनुख नूं सुख पैदा नहीं हो सकता। भावें सौ गेड़ा आवो जाओ, सौ गेड़ा, एक दो चार पांच नहीं, सौ गेड़ा आवो जाओ, सौ गेड़ा लग जाए सुख नहीं पैदा होने लग्या। जे प्रतीत नहीं, शब्द राही भाव नहीं, सौ गेड़ा लग जाए, सौ गेड़ा, उसनों सुख ना उपजे, उसनों सुख नहीं पैदा हो सकता। हाँ जी, नानक गुरमुख सहज मिले, सच्चे सिहों ले बुलाओ, महला तीजा, हे मन ऐसा सतगुर खोज लो, जित सेवे जन्म मरण दुख जाए, संसार मूल न होवई, हम मैं शब्द जलाए, कूड़े की पाल विचों निकले, सच वसै मन आए, अंतर शांत मन सुख होए, सच संजम कार कमाए, नानक पूरे कर्म सतगुर मिले, हर जीव कृपा करे रजाए, पौड़ी जिसके कार दीवान हर होवे, तिसकी मुट्ठी बेच जगत सब आया, तिसको तलकी किसे दी नाही, हर दीवान सब आन पहरी पाया, मानस क्यों मानसा क्यों दीवानो, कोई नस पद निकले, हर दीवानो कोई किथे जाया, सो ऐसा हर दीवाना बसया भगता कह हृदय, दिन रेंदे होंदे आन सब भगता अगे खलवाया। सतगुरु जी ने बहुत प्यारा जिक्र किया है। महाराज कहते हैं, मानसा क्यों दी बाणो, कोई नस भज निकले, बंदियां दी कचहरियां चो कोई नस भज के निकल जाए, तो निकल जाए, निकल जाते ने। और नाल महाराज कहते हैं, हर दी बाणो कोई किथे जाया, रब की कचहरी चो किथे भजोगे, भजया नहीं जा सकता, बंदियां दियां कचहरियां चों बचिया जा सकता, नस भज करके निकलिया जा सकता, वध घट करके निकलिया जा सकता, और निकल भी जांदे ने, पर रब दी कचहरी चों नहीं ना निकलिया जा सकता। शायद एक तुहाडे ध्यान च होवे, यूट्यूब दे राही एक इंटरव्यू थोड़ा समा पहला फ्लैश होई सी, एक पुलिस वाले ने उस 90-92 वाले दौर दे विच बहुत सारे नौजवानों नूं मुकाबलियां दे अंदर मार दिता। उस वेले दा दौर सीगा, एक हनेरी सी, और वह पुलिस वाला किसी ने पूछया नहीं, किसी दस्या नहीं, कोई गलबात नहीं, जिदां दे हालात भी इत्थे कोई जिहड़े इदां दे बंदे आ उहनां नूं कोई पुछ पड़ताल करदा ही नहीं, किसी नूं सज़ा नहीं हुंदी, किन्ने बंदे हज़ारां दे हिसाब नाल खपा दिते, कोई पुछ पड़ताल नहीं होई। वह बंदा रिटायर हो गया, रिटायर्ड हो के, मैं सिर्फ एक मिसाल दे रहा, रिटायर्ड हो के वह अपने घर रह रहा, हुण दिमाग दे उत्ते एक ऐसा बोझ आ कि कदी आ भी सारा कुछ होया, हुण वह वेला हो गया ना ड्यूटी तो,
ਬੰਦਾ ਡਿਊਟੀ ਤੇ ਆ ਤੇ ਕੰਮ ਕਾਰ ਕਰੀ ਜਾਂਦਾ ਉਸ ਵਾਤਾਵਰਨ ਚ ਹੁੰਦਾ ਵਾਤਾਵਰਨ ਦੇ ਵਿੱਚ ਉਹ ਬੰਦੇ ਵੀ ਆ ਜਿਹੜੇ ਕਹਿੰਦੇ ਬੱਲੇ ਬੱਲੇ ਕਮਾਲ ਕਰਤੀ ਕਮਾਲ ਕਰਤੀ ਕਮਾਲ ਕਰਤੀ ਲੱਗਾ ਰਿਹਾ ਰਿਟਾਇਰਡ ਹੋ ਕੇ ਜਦੋਂ ਘਰ ਬੈਠਾ ਆ ਉਸ ਪੁਲਿਸ ਵਾਲੇ ਦਾ ਨਾਂ ਸੁਰਜੀਤ ਸਿੰਘ ਆ ਔਰ ਉਹ ਜਦੋਂ ਘਰ ਬੈਠਾ ਆ ਹੁਣ ਉਹਦਾ ਉਹ ਗਾਰਡ ਉਹ ਵਾਤਾਵਰਨ ਉਹਦਾ ਟੁੱਟ ਗਿਆ ਹੁਣ ਕੱਲਾ ਦਿਮਾਗ ਕਦੀ ਕਦੀ ਘੁੰਮਦਾ ਆ ਔਰ ਜਦੋਂ ਉਹ ਇੰਟਰਵਿਊ ਆ ਉਸ ਟਾਈਮ ਤੇ ਉਹ ਲਗਭਗ ਪਾਗਲ ਹੋ ਚੁੱਕਾ ਆ ਔਰ ਉਹ ਜਿਹੜੀਆਂ ਗੱਲਾਂ ਕਰ ਰਿਹਾ ਉਹ ਇੰਟਰਵਿਊ 'ਚ ਉਹਦੇ ਸੁਣੀਆਂ ਜਾ ਸਕਦੀਆਂ ਕਿ ਮੈਨੂੰ ਨਾ ਰਾਤ ਨੂੰ ਨੀਂਦ ਆਉਂਦੀ ਆ ਨਾ ਦਿਨੇ ਨੀਂਦ ਆਉਂਦੀ ਆ ਮੇਰੇ ਹਰ ਵੇਲੇ ਅੱਖਾਂ ਅੱਗੇ ਉਹ ਸਾਰਾ ਕੁਛ ਘੁੰਮ ਰਿਹਾ ਕੀ ਆ ਹੁਣ ਇਹ ਸਜ਼ਾ ਨਹੀਂ ਆ ਸਾਲ ਕੱਟੇ ਦੋ ਸਾਲ ਕੱਟੇ ਚਾਰ ਸਾਲ ਕੱਟੇ ਕਿੰਨਾ ਚਿਰ ਵੀ ਕੱਟੇ ਜਿਸ ਦਿਨ ਸਤਿਗੁਰੂ ਗੁਰੂ ਤੇਗ ਬਹਾਦਰ ਸਾਹਿਬ ਜੀ ਦੀ ਸ਼ਹੀਦੀ ਹੋਈ ਆ ਕਾਜ਼ੀ ਵਹਾਬ ਉਲ ਵੋਹਰਾ ਜਿਸ ਨੇ ਫਤਵਾ ਸੁਣਾਇਆ ਸੀ ਆਪ ਜੀ ਨੇ ਕਿਤਾਬ ਪੜ੍ਹਨੀ ਸਰਦਾਰ ਮਹਿੰਦਰ ਸਿੰਘ ਜੋਸ਼ ਹੋਰਾਂ ਦੀ ਔਰ ਲਿਖਤਾਂ ਦੱਸਦੀਆਂ ਨੇ ਇਤਿਹਾਸਿਕ ਸਬੂਤ ਦੱਸਦੇ ਨੇ ਕਿ ਕਾਜ਼ੀ ਵਹਾਬ ਉਲ ਵੋਹਰਾ ਨੇ ਫਤਵਾ ਤੇ ਸੁਣਾਇਆ ਪਰ ਚੱਜ ਨਾਲ ਜੀ ਨਹੀਂ ਸਕਿਆ ਫਿਰ ਇੱਕ ਮਨ ਦੇ ਉੱਤੇ ਐਸਾ ਬੋਝ ਇੱਕ ਐਸਾ ਪ੍ਰੈਸ਼ਰ ਪਿਆ ਕਿ ਕਰ ਤਾਂ ਲਿਆ ਜੋਸ਼ ਵਿੱਚ ਆ ਕੇ ਪਰ ਫਿਰ ਪਤਾ ਲੱਗਿਆ ਕਿ ਜਿਸ ਮਹਾਂਪੁਰਸ਼ ਨਾਲ ਮੈਂ ਅਨਿਆਂ ਕੀਤਾ ਆ ਧੱਕਾ ਕੀਤਾ ਆ ਇਹ ਬਖਸ਼ਿਆ ਜਾਣ ਵਾਲਾ ਨਹੀਂ ਆ ਔਰ ਉਸੇ ਹਾਲਤ ਵਿੱਚ ਥੋੜੇ ਦਿਨਾਂ ਬਾਅਦ ਉਹ ਮਰ ਵੀ ਗਿਆ ਉਹ ਨਹੀਂ ਜੀ ਸਕਿਆ ਪੜ੍ਹ ਕੇ ਦੇਖਣਾ ਇਤਿਹਾਸ ਦਾ ਪੱਖੋ ਤੋ ਸਤਿਗੁਰੂ ਜਿਹੜੀ ਗੱਲ ਕਹਿੰਦੇ ਨੇ ਕਈ ਵਾਰ ਅਸੀਂ ਕਹਿੰਦੇ ਹਾਂ ਕਿ ਸੰਸਾਰਿਕ ਤੌਰ 'ਤੇ ਸਾਡੀਆਂ ਅਦਾਲਤਾਂ ਨੇ ਕਿਸੇ ਨੂੰ ਸਜ਼ਾ ਨਹੀਂ ਦਿੱਤੀ ਇਹ ਠੀਕ ਹੈ ਅਦਾਲਤਾਂ ਸਜ਼ਾ ਨਹੀਂ ਦਿੰਦੀਆਂ ਅਸੀਂ ਸਰੀਰਕ ਤੌਰ 'ਤੇ ਕਿਸੇ ਨੂੰ ਟੰਗਿਆ ਵੇਖਣਾ ਚਾਹੁੰਦੇ ਹਾਂ ਪਰ ਹਾਲਾਤ ਕਈ ਵਾਰੀ ਉਹ ਸਾਜ਼ਗਰ ਨਹੀਂ ਬਣਦੇ ਬੰਦਾ ਸਰੀਰਕ ਤੌਰ 'ਤੇ ਉਹ ਸਜ਼ਾ ਨੂੰ ਨਹੀਂ ਭੁਗਤਦਾ ਪਰ ਜੋ ਮਾਨਸਿਕ ਤੌਰ 'ਤੇ ਉਹ ਪਾਪ ਕਮਾਉਣ ਵਾਲਿਆਂ ਦੀ ਹਾਲਤ ਹੈ ਨਾ ਮਾਨਸਿਕ ਤੌਰ 'ਤੇ ਦਿਮਾਗੀ ਤੌਰ 'ਤੇ ਜਿਹੜੀ ਹਾਲਤ ਹੈ ਉਹ ਉਹੀ ਜਾਣਦੇ ਆ ਇੱਕ ਡੀ ਜੀ ਪੀ ਹੁਣ ਭੱਜਾ ਫਿਰਦਾ ਠੀਕ ਹੈ ਨਹੀਂ ਕਿਸੇ ਦੇ ਕਾਬੂ ਆਉਂਦਾ ਹਾਲੇ ਲੇਕਿਨ ਮੇਰਾ ਖਿਆਲ ਨਹੀਂ ਵੀ ਉਹ ਚੱਜ ਨਾਲ ਸੌਂਦਾ ਹੋਣਾ ਠੀਕ ਹੈ ਵੱਡਿਆਂ ਲੋਕਾਂ ਨਾਲ ਗਾਂਠ ਸਾਂਠ ਆ ਇੱਕ ਬੁੱਚੜ ਕਿਸਮ ਦਾ ਚੜ੍ਹਾਈ ਕਰ ਗਿਆ ਡੀ ਜੀ ਪੀ ਮੈਨੂੰ ਨਹੀਂ ਲੱਗਦਾ ਵੀ ਉਹ ਚੱਜ ਨਾਲ ਕਿਤੇ ਕਿਸੇ ਰੁੱਖ ਦੀ ਛਾਵੇਂ ਵੀ ਬੈਠਾ ਹੋਏਗਾ ਉਦੋਂ ਤਾਂ ਜ਼ੋਰ ਨਾਲ ਸਭ ਕੁਛ ਹੋ ਜਾਂਦਾ ਲੇਕਿਨ ਮਨ ਸਾਰੀ ਜ਼ਿੰਦਗੀ ਪਰੇਸ਼ਾਨ ਰਿਹਾ ਖੁੱਲ੍ਹ ਕੇ ਕਿਸੇ ਨੂੰ ਹੱਥ ਨਹੀਂ ਮਿਲਾ ਸਕਦੇ ਕਿਸੇ ਨਾਲ ਬਹਿ ਨਹੀਂ ਸਕਦੇ ਕਿਸੇ ਨਾਲ ਗੱਲ ਨਹੀਂ ਕਰ ਸਕਦੇ ਜਿਹਨੂੰ ਕਹਿੰਦੇ ਸਿਕਿਉਰਿਟੀ ਠੀਕ ਆ ਖਾਣ ਪੀਣ ਵਾਧੂ ਮਿਲਿਆ ਹੋਇਆ ਹੈ ਤਾਂ ਜੇਲ੍ਹ ਆ ਨਾ ਤੁਸੀਂ ਸੜਕ 'ਤੇ ਜਾਂਦੇ ਆਉਂਦੇ ਹੋ ਘੁੰਮਦੇ ਫਿਰਦੇ ਕਾਰੋਬਾਰ ਕਰਦੇ ਡਰ ਤਾਂ ਨਹੀਂ ਨਾ ਕੋਈ ਜਿੱਥੇ ਮਰਜ਼ੀ ਬਹਿ ਜਾਓ ਜਿੱਥੇ ਮਰਜ਼ੀ ਖਲੋ ਜਾਓ ਕੋਈ ਰੌਲਾ ਤਾਂ ਨਹੀਂ ਨਾ ਇਹਨਾਂ ਨੂੰ ਕਹੋ ਬਹਿ ਕੇ ਵਿਖਾਉਣ ਸੋ ਡਰੈ ਜੇ ਪਾਪ ਕਮਾਵਦਾ ਪਾਪ ਕਮਾਉਣ ਵਾਲਾ ਡਰਦਾ ਹੀ ਹੈ ਤੇ ਡਰ ਜੋ ਉਹਦੇ ਦਿਮਾਗ 'ਤੇ ਤੇ ਮਨ 'ਤੇ ਅਸਰ ਕਰਕੇ ਬੈਠਾ ਇਹਦੂ ਵੱਡੀ ਹੋਰ ਸਜ਼ਾ ਕੀ ਹੋ ਸਕਦੀ ਹੈ ਹਰ ਵੇਲੇ ਸਾਹ ਸੁੱਕੇ ਹੋਏ ਆ ਆ ਜਿੰਨੇ ਆ ਜਿਹੜੇ ਤੁਰੇ ਫਿਰਦੇ ਨੇ ਇਹਨਾਂ ਨੇ ਵਾਸ਼ਰੂਮ ਵੀ ਜਾਣਾ ਹੋਵੇ ਤੇ ਪਹਿਲਾਂ ਉੱਥੇ ਬੰਦੇ ਖਲੋਂਦੇ ਚੈੱਕ ਹੁੰਦਾ ਤੇ ਫਿਰ ਜਾਂਦੇ ਆ ਤੇ ਇੱਕ ਰਕਸ਼ੇ ਵਾਲਾ ਰਾਤ ਨੂੰ ਇੱਥੇ ਸੜਕ ਦੇ ਉੱਤੇ ਰਕਸ਼ੇ ਦੇ ਉੱਤੇ ਹੀ ਸੌਂ ਜਾਂਦਾ ਠੀਕ ਹੈ ਉਹਦੇ ਕੋਲ ਖਾਣ ਪੀਣ ਨੂੰ ਬਹੁਤ ਘੱਟ ਆ ਵੱਡੀ ਕਮੀ ਆ ਉਹਦੇ ਕੋਲ ਪਰ ਇਹਦੂ ਗੱਲੋਂ ਤਾਂ ਸੁਰੱਖਿਅਤ ਹੈ ਨਾ ਸੜਕ 'ਤੇ ਬਹਿੰਦਾ ਰਕਸ਼ੇ ਦੇ ਉੱਤੇ ਹੀ ਸੌਂ ਜਾਂਦਾ ਕੱਟ ਲੈਂਦਾ ਉਹ ਆਪਣੀ ਰਾਤ ਡਰ ਤਾਂ ਨਹੀਂ ਨਾ ਹੈਗਾ ਕੋਈ ਇਹ ਤਾਂ ਨਹੀਂ ਨਾ ਕੋਈ ਕਹੇਗਾ ਕਿ ਇਸ ਸਵਾਰੀ ਕੋਲੋਂ ਤੂੰ ਵੱਧ ਪੈਸੇ ਲੈ ਲਏ ਇਹਨੂੰ ਧੋਖੇ ਨਾਲ ਤੂੰ ਮਾਡਲ ਟਾਊਨ ਛੱਡਣਾ ਸੀਗਾ ਤੂੰ ਹੋਰ ਹੀ ਕਿਤੇ ਛੱਡ ਆਇਆ ਉਹ ਤੇ ਇਲਜ਼ਾਮ ਤਾਂ ਨਹੀਂ ਨਾ ਕੋਈ ਹੈਗਾ ਜੋ ਹੈਗਾ ਆਪਣੀ ਉਹ ਕਿਰਤ ਕਰਦਾ ਔਰ ਗੁਰੂ ਪਿਆਰਿਓ ਧਿਆਨ ਨਾਲ ਵੇਖਣਾ ਇਹ ਸੱਚ ਆ ਬੰਦਿਆਂ ਦੀਆਂ ਕਚਹਿਰੀਆਂ 'ਚੋਂ ਲੋਕ ਪਹੁੰਚ ਪਹੁੰਚ ਕਰਾ ਕੇ ਪੈਸਾ ਟਾਕਾ ਖਰਚ ਕੇ ਭੱਜ ਨੱਸ ਕਰਕੇ ਨਿਕਲ ਜਾਂਦੇ ਆ ਪਰ ਰੱਬ ਦੀ ਕਚਹਿਰੀ 'ਚੋਂ ਬਚਿਆ
नहीं जा सकता और रब की कचहरी कित दूर नहीं लगी। असी पढ़ चुके हैं रब साढ़े बच्च है, साढ़े इतने कुदरत जरे जरे के अंदर वसया हुआ है। रब की कचहरी भी इतने ही साढ़े कुदरत दे अंदर लगी हुई है। बलिहारी कुदरत वसया तिर अंत न जाई, लखिया कर आसन डिठो चाओ, ए जग सच्चे की है कोठड़ी। सो न्या भी ओ आप करन वाला इत्थे ही है जी। हर नामै की वडियाई करम प्राप्त होवे, गुरमुख विरले किने त्याया, सलोक मंगला तीजा, बिन सतगुर सेवे जगत मुआ, बिरथा जन्म गवाए, दूजे पाए आप दुख लगा, मर जमे आवे जाए, विस्ता अंदर वास है, फिर जूनी पाए, नानक बिन नामे जम मारसी, अंत गया पछताए, महला तीजा, इस जग में पुरख एक है, और सगली नार सवाई, इस जग में पुरख एक है, होर सगली नार सवाई। असी ते सारियां जीव इस्त्रियां, साडा मालक साडा पति एक रब आ, यही बनिया ना जी। इस जग में पुरख एक है, होर सगली नार सबाई, बाकी ते सारियां नारियां आ। बस छोटी जी गल ध्यान च रखिए, पति परमेश्वर असी नारियां, समाज विच रहिंदे, साडा अपना परिवार साडा रिश्ता आ, पत्नी पति नाल कदे भी गल ना करे, कदे भी किदां दा रिश्ता होएगा। कदे भी ना गल करे, पति बारे जानकारी भी ना होवे, किथे रहिंदा आ, ओह किदां दा आ, ओनू पसंद की आ, किदां दियां पत्नियां होणगियां। असीं अपने रिश्ते चों देख सकते हैं ना जी, परिवारां चों। जे रब साडा पति आ ते असीं इस्त्रियां होईआं, सतगुरु ने पता की कहा, महाराज कहिंदे ने शिंगार कीता रब नूं मिलण लई, कियो शिंगार मिलन कै ताई, मिलन लई शिंगार कीता, प्रभ लियो सुहागण थूक मुख पई आ। सुहागणा नूं तां उहने लै लिया, बाकियां दे मूंह ते तां थू थू ही होई। असीं जोर लाई जाने आ पसंद आ जाइए किसी वेले, इदां नहीं होएगा। सुहागणा वाले लक्षण सानू धारण करने पैणगे गुरु प्यारिओ। बाबा फरीद साहब ने कहा, जिन्ना नाओ सुहागणी तिन्ना झाक ना होर, एक लक्षण है, जिन्ना नाओ सुहागणी तिन्ना झाक ना होर। शुरुआत पहला, जे सुहागणिया तां होर झाक मुक गई, खत्म हो गई है ना जी, होर झाक मुक गई। तो जे असी सच्ची रब जी नूं अपना मालक मानते हाँ, तो इस सतगुरु जी के वाक के मुताबिक असी सारियां जीव इस्त्रियां हाँ, तां चलो रोज नहीं पर कदी कदाई उहदे नाल गल तां करनी चाहीदी है ना। नहीं तो फिर ना दा ही पति पत्नी का रिश्ता हो गया ना, ना दा ही एवें ही हवा च ही
मिले तो है नहीं, पता तो है नहीं वह किदां दा, जानकारी तो कोई नहीं कि उन्हें पसंद की है। तो फिर जदों गलबात कोई नहीं, मेल मिलाप कोई नहीं, जदों उहदे सुभा बारे नहीं पता, जदों उहदे रहन सहन बारे नहीं पता, तो फिर शिंगार फोका ही होया ना। सखी काजल हार तंबोल सब किछ साजिया, सोलां किए शिंगार के अंजन पाजिया, जे घर आवे कंत ता सब किछ पाईए, हर हां कंते बाज शिंगार सब बिरथा जाइए। की करना है शिंगार फिर? और महाराज सच्चे पातशाह ने सानू शिंगार दी भी डेफिनेशन दिती, इदां दा शिंगार करियो, आ गुण धारण करियो, एक गुण धारण करोगे तुहाडा शिंगार बनेगा। ऐस शिंगार जिहड़ा गुरु दस रहा, इस शिंगार नू तुहाडा मालक भाई बड़ा पसंद करता है, बड़ा पसंद करता है। मन मोती जे गहना होवे, उह शब्द कढ के पढ़ियो, मन मोती जे गहना होवे, पाउण होवे सूत धारी, उह शब्द घर जाके खोल के पढ़ियो। जीव स्त्री किदां दा शिंगार करे? वापस परत गए। हां जी, साधु घर पर भोग होवै तल उतर है, अलख न लखणा जाई, पूरे गुर वेखा लिया शब्द सुरजी पाई। हां जी, पुरख है सेवै से पुरख होवै, जिन्नी हो मैं शब्द जलाई। पुरख है सेवै से पुरख होवै, पुरख नू सेवंदे है पुरख वर्गे हो जांदे है। पुरख है सेवै से पुरख होवै, उन्हां विच भी वह गुण पुरख वाले आ जांदे आ, वह भी पुरख का रूप हो जांदे आ। हां जी, इसका शरीक को नहीं ना को कंटक वैराई, निजलाज है सदा जसकेरा, ना आवै ना जाई, अनजन सेवक सेवा करे, हर सच्चे के गुण गाई, नानक वेख विकसया हर सच्चे की वड्याई, पौड़ी जिनकै हर नाम वसया सद हिरदय, हर नाम जिनको रखन हारा, हर नाम पिता हर नाम माता, हर नाम सखाई मित्र हमारा, हर नाम है नाल गल्ला, हर नाम है नाल मसलत, हर नाम हमारी करदा नित सारा, हर नाम हमारी संगत अत प्यारी, हर नाम पौड़ हर नाम परवारा, जन नानक को हर नाम हर गुर दिया, हर हल्द पल्द सदा करे निस्तारा, सलोक महला तीजा जिनको सतगुर भेटिया, से हर कीरत सदा कमाहे, अजिंत हर नाम तिनकै मन वसया, सच्चे शब्द समाने, कुल उधारै अपना मुख पदवी अपे पाहे, पार ब्रह्म तिनको संतुष्ट भया, जो गुर चरणी जन पाहे, जन नानक हर का दास है, कर कृपा हर लाज रखा है, महला तीजा होमे अंदर खड़क है, खड़के खड़क विहाए, होमे बड़ा रोग है, मर जमे आवे जाए, जिनको पूरब लिखिया
तिना सतगुर मिलया रब आए नानक गुर प्रसादी उपरे हों मैं शब्द जड़ाए पौड़ी हर नाम हमारा प्राप अवगत अगोचर अविनाशी पुरख विधाता हर नाम हम श्रेव हर नाम हम पूजै हर नाम ही मन राता हर नाम जेवड कोई अमर न सुजै हर नाम अंत छिड़ाता हर नाम दिया गुर पर उपकारी तन तन गुरु का पिता माता हों सतगुर अपने को सदा नमस्कारी जित मिले हर नाम में जाता श्लोक महला तीजा गुरमुख सेवन कीनिया हर नाम न लगो प्यार शब्द साधन आए रो मर्दन में वारो वार मनमुख अंत न चेतई कित आया संसार नानक तिनको नजर करे जिनको नानक जिनको नजर करे से गुरमुख लंगे पार मंदला तीजा इको सतगुर जागता तोर जग सूता मोह प्यास सतगुर सेवन जागन से जो रते सच नाम गुण दास नोट करियो जी इको सतगुर जागता होर जग सूता मोह प्यास इको सतगुर जागता इको सतगुरु ही जागता बाकी ते सब सोते है। दूजी लाइन च महाराज कहिंदे सतगुर सेवन जागन से इन्हां सुत्यां चों भी वह जागदे जिहड़े सतगुरु नूं सेवदे आ बाकी ते सुते ही रहिंदे आ बस जोर इस गल ते लगा रहे कि असी जागीए पर उल्टा काम हो रहा मेरी कौम सारा जोर इस गल दे उत्ते ला रही है कि असी भावें ना जागीए साडा गुरु भी सौवें असी इस गल दे उत्ते बहुता जोर दे रहे हैं। महाराज तुसी आराम करो सौ जाओ बाणी कह रही है इको सतगुर जागता गुरु ही एक जागदा है बाकी ते सुते आ पता नहीं क्यों असी जिद फड़ ली और इस गल दे उत्ते जोर देना शुरू कर लिया। सतगुरु जी दे पावन सरूप की सेवा संभाल एक अलग गल है पर यह गल मन च टिका के रखनी कि सतगुरु जी सौ गए आराम करन लग गए एक अलग गल है। इतों ध्यान रखियो इको सतगुरु ही जागता है ते असी केड़ी गल ते जोर दे रहे हैं। सानू जोर देन दी इदां लोड़ नहीं असी इस गल ते ध्यान देईए असी जाग दे रहिए साड़ी ना अख लग जाए क्योंकि असी बड़े बुरी तरह नींद विच उलझे हुए हैं। नैनो नींद पर दृष्टि विकार श्रवण सोए सुन निंद विचार रसना सोई लोभ मिठै साध मन सोया माया बिस्माद इस ग्रह में कोई जागत रहे कोई तो जागदा रहो। साडे जथेदारां तो लैके प्रबंधक जो सब सुते ने इको सतगुरु ही ते जागदा एक कोई सतगुरु ते होका देन वाला सी ते हुण असीं सतगुरु नूं भी कहने कि तुसीं भी सौं जाओ पता नहीं की मर्जी है साडी सतगुरु नूं ना समाईए असीं जागीए यह जरूरी है। साडी अख खोलनी जरूरी है
और इन्हें चेता रखियो जी, सतगुरु जागदा आ ते वह भी जागते ने जेड़े सतगुरु नू सेवन लगते आ जी। मनमुख अंध ना चेतनी, इकट्ठा रखिए, मनमुख अंध, मनमुख अंध ना चेतनी, जन्म मर होम विनाश, नानक गुरमुख तिनी नाम ते आया, जिनको तोर पुरब लिखे आस पौड़ी, हर नाम हमारा भोजन छत्ती प्रकार, जित खाए हमको त्रिपद पई, हर नाम हमारा पैनण जित फिर नंगे ना होवे, और पैनण की हमारी शरद गई, हर नाम हमारा वणज, हर नाम व्यापार, हर नाम की हमको सतगुर कार कुन्नी दी, कौन हर नाम हमारा वणज, हर नाम व्यापार, हर नाम की हमको सतगुर कार कुन्नी दी, हर नाम का हम लिखा लिखिया, सब जम की अगली कान गई, हर का नाम गुरमुख किने विरले ध्याया, जिनको तुर कर्म प्राप्त लिखत पई, जगत ज्ञानी अंध है, दूजै पाए कर्म तमाए, दूजै पाए जेते कर्म करे, दुख लगे तन ताए, गुर प्रसादी सुख उपजे, जा गुर का शब्द कमाए, सच्ची बाणी कर्म करे, अनदिन नाम त्याए, नानक जित आपे लाए तित लगे, कहना किछु ना जाए, मैला तीजा हम कर नाम खजाना सदा है, भगत परे पंडारा, सतगुर दाता जी का सद जीवै देवन हारा, आन दिन कीर्तन सदा करै, गुर के शब्द अपारा, शब्द गुरु का सद उतरै, जुग जुग वरतावन हारा, करावण हारा, नानक जिसनो नदर करे, सो पाए सो होवे दर सचियारा, पौड़ी तन तन सो गुर सिख कहिए, जो सतगुर चरणी जाए पया। इस पौड़ी दे पाठ नू ध्यान नाल गौ नाल सुरत च टका के रखियो जी। गुरु ने सिख नूं किड्डा वड्डा माण बख्शिया, आप जी बाणी पढ़ रहे हो, देख रहे हो, गुरु अकाल पुरख जी तो बिना होर किसी की वड्याई नहीं, वड्डा वो ओदियां वड्याईयां वड्डियां, पर किन्नी कमाल की गल है कि जिथे अकाल पुरख जी नूं धन धन कहा गया, उत्थे सिख नूं भी वड्या के धन धन शब्द वरत्या गया, और ये वड्याई थोड़ी नहीं, ये छोटी नहीं, शर्त यह है कि असी इस रवायत च गुरु की इस मर्यादा च आ जाइए, सिखी वाली दात साड़ी झोली च पै जाए। सुनियो ध्यान नाल। हाँ जी,
ਤਨ ਤਨ ਸੋ ਗੁਰ ਸਿੱਖ ਕਹੀਐ ਜਿਨੇ ਹਰ ਨਾਮਾ ਮੁਖ ਰਾਮ ਕਹਿਆ। ਤਨ ਤਨ ਸੋ ਗੁਰ ਸਿੱਖ ਕਹੀਐ ਜਿਸ ਹਰ ਨਾਮ ਸੁਣਿਆ ਮਨ ਆਨੰਦ ਭਇਆ। ਤਨ ਤਨ ਸੋ ਗੁਰ ਸਿੱਖ ਕਹੀਐ ਜਿਨੇ ਸਤਿਗੁਰ ਸੇਵਾ ਕਰ ਹਰ ਨਾਮ ਲਿਆ। ਇਸ ਗੁਰ ਸਿੱਖ ਕੋ ਕੋ ਸਦਾ ਨਮਸਕਾਰੀ ਜੋ ਗੁਰ ਕੈ ਪਾਣੈ ਗੁਰ ਸਿੱਖ ਚਲਿਆ। ਸਲੋਕ ਪਹਿਲਾ ਤੀਜਾ ਮਨ ਹਟ ਕਿਰੇ ਨਾ ਪਾਇਓ ਸਭ ਥੱਕੇ ਕਰਮ ਕਮਾਏ। ਮਨ ਹਟ ਵੇਖ ਕਰ ਪਰਮੰਦ ਦੁਖ ਪਾਇਆ ਤੂੰ ਜੈ ਪਾਏ। ਰਿਤ ਸਿੱਧ ਸਭ ਮੋਹ ਹੈ ਨਾਮ ਨਾਮ ਸਾ ਮਨ ਆਏ। ਮਨ ਨਿਰਮਲ ਹੋਵੇ ਅਗਿਆਨ ਅੰਧੇਰਾ ਇਸ 19 ਨੰਬਰ ਪੌੜੀ 'ਚ ਜਿਹੜਾ ਆਪਾਂ ਪਾਠ ਕਰ ਰਹੇ ਹਾਂ ਜੀ, ਮਹਾਰਾਜ ਨੇ ਜਿੱਥੇ ਬਾਕੀ ਗੱਲਾਂ ਵੱਲ ਧਿਆਨ ਦਵਾਇਆ, ਸਤਿਗੁਰੂ ਅਕਾਲ ਪੁਰਖ ਜੀ ਨੂੰ ਮਿੱਤਰ ਵੀ ਕਿਹਾ, ਉੱਥੇ ਦੋ ਗੱਲਾਂ ਦੇਖਿਓ ਧਿਆਨ ਨਾਲ। ਧੰਨ ਧੰਨ ਹਰ ਭਗਤ ਸਤਿਗੁਰੂ ਹਮਾਰਾ। ਹਰ ਭਗਤ, ਧੰਨ ਧੰਨ ਹਰ ਭਗਤ, ਹਰੀ ਦਾ ਭਗਤ ਸਤਿਗੁਰੂ ਹਮਾਰਾ। ਸਾਡਾ ਸਤਿਗੁਰੂ, ਹਮਾਰਾ ਸਤਿਗੁਰੂ, ਹਰੀ ਦਾ ਭਗਤ ਆ। ਤਾਂ ਜਿਹੜੀ ਬੇਨਤੀ ਕਰਨ ਲੱਗਾ, ਸਾਡੇ ਸਮਾਜ ਦੇ ਅੰਦਰ ਗੁਰੂ ਅਤੇ ਭਗਤ ਦਾ ਰੌਲਾ ਵੀ ਕਿਤੇ ਕਿਤੇ ਪਿਆ ਰਹਿੰਦਾ। ਗੁਰੂ ਸ਼ਬਦ ਵੱਡਾ ਨਹੀਂ ਅਤੇ ਭਗਤ ਸ਼ਬਦ ਛੋਟਾ ਨਹੀਂ ਆ। ਇਹ ਭੁਲੇਖਾ ਜਾਣ ਬੁੱਝ ਕੇ, ਸੋਚ ਸਮਝ ਕੇ ਇੱਕ ਸਾਡੇ 'ਚ ਪਾਇਆ ਜਾਂਦਾ। ਔਰ ਇਹ ਇਕੱਲਾ ਇੱਥੇ ਹੀ ਨਹੀਂ ਆ, ਸਤਿਗੁਰੂ ਨੂੰ ਭਗਤ ਕਿਹਾ, ਰੱਬ ਦਾ ਭਗਤ ਕਿਹਾ ਅਤੇ ਨਾਲ ਭਗਤ ਲਿਖਿਆ, ਤੱਤੇ ਨੂੰ ਔਂਕੜ ਲੱਗਾ ਹੋਇਆ। ਇਕੱਲਾ ਇੱਥੇ ਹੀ ਨਹੀਂ, ਆਪ ਜੀ ਪੱਟ ਸਾਹਿਬਾਨ ਦੇ ਸਵਈਏ ਪੜ੍ਹਦੇ ਹੋ ਅਤੇ ਪੱਟ ਸਾਹਿਬਾਨ ਦੇ ਸਵਈਆਂ ਦੇ ਅੰਦਰ ਵੀ ਪੱਟ ਸਾਹਿਬਾਨ ਨੇ ਗੁਰੂ ਸਾਹਿਬ ਜੀ ਲਈ ਇੱਦਾਂ ਹੀ ਵਰਤਿਆ। ਔਰ ਇੱਕ ਤਾਂ ਆਪ ਜੀ ਨੂੰ ਸਵਈਆਂ ਦੇ ਆਰੰਭ 'ਚ ਹੀ ਯਾਦ ਵੀ ਹੋਏਗਾ, ਜਦੋਂ
ਇਹ ਬੋਲ ਆਪਾਂ ਪੜ੍ਹਦੇ ਹਾਂ ਜਨ ਨਾਨਕ ਭਗਤ ਦਰ ਤੁਲ ਬ੍ਰਹਮ ਸੰਸਰ ਏਕ ਜੀ ਕਿਆ ਬਖਾਨੇ ਜਨ ਨਾਨਕ ਭਗਤ ਨਾਨਕ ਜਨ ਭਗਤ ਹੈ ਜਨ ਨਾਨਕ ਭਗਤ ਦਰ ਤੁਲ ਦਰ ਤੇ ਤੁਲਿਆ ਹੋਇਆ ਪ੍ਰਵਾਨ ਹੋਇਆ ਹੋਇਆ ਬ੍ਰਹਮ ਸੰਸਰ ਬ੍ਰਹਮ ਵਰਗਾ ਆ ਔਰ ਫਿਰ ਕਹਿੰਦੇ ਨੇ ਹਾਂ ਕੇ ਬਲ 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 ਸਦ ਬਲਿਹਾਰ ਭਗਤ ਸ਼ਬਦ ਛੋਟਾ ਨਹੀਂ ਸਾਨੂੰ ਭੁਲੇਖਾ ਲੱਗ ਗਿਆ ਔਰ ਦੂਜਾ ਅਸੀਂ ਕੱਲ ਪਰਸੋਂ ਇੱਕ ਪਾਠ ਦੇ ਅੰਦਰ ਜ਼ਿਕਰ ਕੀਤਾ ਸੀਗਾ ਤੇ ਪੜ੍ਹ ਰਹੇ ਸਾਂ ਇੱਥੇ ਦੇਖਿਓ ਧੰਨ ਧੰਨ ਹਰ ਗਿਆਨੀ ਸਤਿਗੁਰੂ ਹਮਾਰਾ ਹਮਾਰਾ ਸਤਿਗੁਰੂ ਗਿਆਨੀ ਆ ਤਾਂ ਜਦੋਂ ਕਿਤੇ ਵੀ ਪਾਠ ਕਰਦੇ ਹਾਂ ਸਾਡੇ ਸਾਹਮਣੇ ਆਉਂਦਾ ਪੁੱਛੋ ਗਿਆਨੀਆਂ ਜਾਏ ਤੇ ਇਹਦੇ ਤੋਂ ਵੱਡਾ ਫਿਰ ਗਿਆਨੀ ਤੇ ਨਹੀਂ ਨਾ ਹੁਣ ਸਾਡੇ ਕੋਲ ਹੈਗਾ ਕਿਉਂ ਜੀ ਠੀਕ ਆ ਨਾ ਔਰ ਸਤਿਗੁਰੂ ਗਿਆਨੀ ਨੇ ਜਿੰਨੀਆਂ ਬਾਤਾਂ ਸਾਡੇ ਨਾਲ ਸਾਂਝੀਆਂ ਕੀਤੀਆਂ ਅਸੀਂ ਐਵੇਂ ਉਲਝੀ ਜਾਈਏ ਫਲਾਨਾ ਗਿਆਨੀ ਜੀ ਨੇ ਕਥਾ ਕਰਦੇ ਆ ਕਹਿਤਾ ਫਲਾਨਾ ਗਿਆਨੀ ਜੀ ਨੇ ਆ ਕਹਿਤਾ ਪਰ ਜੇ ਗਿਆਨੀਆਂ ਦੇ ਗਿਆਨੀ ਨੇ ਜਿਹੜੀ ਗੱਲ ਕਹੀ ਹੈ ਫਿਰ ਸਾਨੂੰ ਤਾਂ ਉੱਥੇ ਮੰਨਣਾ ਪਏਗਾ ਨਾ ਫਿਰ ਅਸੀਂ ਕੜਛੀਆਂ ਤੇ ਥੋੜਾ ਲੜਨਾ ਅਸੀਂ ਤਾਂ ਉਹ ਮੰਨਾਂਗੇ ਉਹ ਵੇਖਾਂਗੇ ਜੋ ਸਤਿਗੁਰੂ ਗਿਆਨੀ ਨੇ ਸਾਨੂੰ ਦਿੱਤਾ ਆ ਔਰ ਇਹ ਪਾਠ ਦੋਵੇਂ ਤੁਹਾਡੇ ਸਾਹਮਣੇ ਆ ਜੀ ਭਗਤ ਸਤਿਗੁਰੂ ਨੂੰ ਕਿਹਾ ਗਿਆ ਨੰਬਰ 2 ਹਰ ਗਿਆਨੀ ਸਤਿਗੁਰੂ ਹਮਾਰਾ ਕਿਹਾ ਗਿਆ ਔਰ ਇਸ ਗੱਲ ਦਾ ਨਿਰਣਾ ਜਦੋਂ ਵੀ ਕਰਨਾ ਹੋਵੇ ਸਾਨੂੰ ਇਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਪਾਠ ਨੂੰ ਇੱਕ ਵਾਰੀ ਦੇਖ ਲੈਣਾ ਚਾਹੀਦਾ ਔਰ ਚੰਗੀ ਤਰ੍ਹਾਂ ਯਕੀਨ ਨਾਲ ਮਨ 'ਚ ਇਹਨਾਂ ਗੱਲਾਂ ਨੂੰ ਬਿਠਾ ਲੈਣਾ ਚਾਹੀਦਾ ਹਰ ਭਗਤ ਸਤਿਗੁਰੂ ਹਮਾਰਾ ਹਰ ਗਿਆਨੀ ਸਤਿਗੁਰੂ ਹਮਾਰਾ ਜੀ ਵਿਦੇਸ਼ ਫਿਰ ਨਿਤ ਚੋਰੇ ਸੰਭਾਲੇ ਮਿਲਦਿਆਂ ਢਿੱਲ ਨਾ ਹੋਵੇ ਜੇ ਨੀਅਤ ਰਾਸ ਕਰੇ ਮਹਿਲਾ ਪਹਿਲਾ ਨਾਨਕ ਦਾਈ ਕੁੜੀਆਂ ਬਾਜ ਪ੍ਰੀਤ ਕਰੇ ਟਿੱਚਰ ਜਾਣਾ ਭਲਾ ਕਰ ਜਿੱਚਲੇ ਵੈਦੇ ਪੌੜੀ ਜਿਨੋ ਪਾਲ ਜੀ ਤਿੰਨ ਹਰ ਰੱਖਿਆ ਅੰਮ੍ਰਿਤ ਸੱਚਾ ਨਾਮ ਭੋਜਨ ਚਾਖਿਆ ਤਿੱਤ ਰਹੇ ਆਖਾਏ ਮਿੱਟੀ ਪਾਖਿਆ ਸਭ ਅੰਦਰ ਇੱਕ ਵਰਤੈ ਕਿਨੇ ਵਿਰਲੇ ਰੱਖਿਆ ਜਨ ਨਾਨਕ ਪੈ ਨਿਹਾਲ ਪ੍ਰਭ ਕੀ ਪਾਖਿਆ ਸਲੋਕ ਪਹਿਲਾ ਤੀਜਾ ਸਤਿਗੁਰ ਨੂੰ ਸਭ ਕੋ ਵੇਖਦਾ ਜੇਤਾ ਜਗਤ ਸੰਸਾਰ ਡਿੱਠਾ ਮੁਕਤ ਨਾ ਹੋਵੇ ਜਿੱਚਰ ਸ਼ਬਦ ਨਾ ਕਰੇ ਪਿਆ ਵਿਚਾਰ ਹਮੇ ਪੈਰ ਨਾ ਚੁੱਕੀ ਨਾਮ ਲਗਾ ਪਿਆਰ ਇੱਕ ਆਪੇ ਬਖਸ਼ ਮਿਲਾਇਨ ਦੁਬਦਾ ਤਜ ਵਿਕਾਰ ਨਾਨਕ ਇੱਕ ਦਰਸ਼ਨ ਦੇਖ ਮਾਰੀਏ ਸਤਿਗੁਰ ਹੇਠ ਪਿਆਰ ਮੈਲਾ ਤੀਜਾ ਸਤਿਗੁਰੂ ਦਾ ਸੇਵਿਓ ਮੂਰਖ ਅੰਧ ਗਵਾਰ ਦੂਜੇ ਪਾਏ ਬਹੁਤ ਦੁੱਖ ਲਾਗਾ ਜਲਤਾ ਕਰੇ ਪਾਰ
हंस की वार 21 पौड़ियां दी गुरु रामदास जी दी इत्थे समाप्त है जी।